आगे चलते हैं। ये है जी सचवानी कैटल फार्म में। इन्होंने SMDयाँ लगाई हुई हैं, 4 साइड उनका डिस्प्ले रखा हुआ है। SMD लगाई हुई, 4 साइड डिस्प्ले रखा। अभी तो थोड़ी धूप है, ये रात हो जाएगी, अंधेरा होगा, लाइटिंग हुई भी होगी, उस वक्त ये SMD ज़्यादा चमकेगी। अभी भी बड़ा अच्छा डिस्प्ले आ रहा है। ये इन्होंने अपने जानवर जो हैं, क्योंकि यहाँ पे या तो कभी बैठ जाते हैं, कभी खड़े हो जाते हैं, कभी उंगरे होते हैं, तो उनकी वीडियोस जो है ना वो डाली हुई हैं कि ये असल में खेलते हुए भागते हुए कैसे रखते हैं। अच्छा जी,